हेलो गाइस, आज वैगनआर गाड़ी में कस्टमर की मेन कंप्लेंट ब्लोर नॉइज़ की है। वो बिना खोले ब्लोर कैसे साफ किया जाए वो इस वीडियो में देखेंगे। वैगनआर गाड़ी में आज हम एसी फिल्टर डालेंगे। एसी फिल्टर कैसे चेक करें, ये हमारी वैगनआर गाड़ी है, इसमें हम एसी फिल्टर डालेंगे। सबसे पहले चेक करेंगे ब्लोअर की आवाज़ है कि नहीं है। ये इससे हमारा ये खुलता है, इससे सबसे पहले चेक करेंगे ब्लोअर। इसमें कस्टमर की कंप्लेंट है ब्लोअर की आवाज़ है। ये देखो, आप सुन सकते हैं, ये देखो जो ब्लोअर की हमारी ऐसी आवाज़ आ रही है। ये हमारी ब्लोअर की आवाज़ है, ये हमारी ब्लोअर की आवाज़ है। इसको हम कैसे सही करें, कूड़ा करकट आने से ये आवाज़ आती है, उसको हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले हमें ये खोल लेना चाहिए, जैसे ये खुल चुका है। दूसरा हमें ये क्लिप को खोलना चाहिए, ये खुल चुका है। इसको खोलने के लिए एक प्लास हो तो सबसे अच्छा तरीका है। प्लास को पकड़ो और इसको ये करके खींच दो, खिंच गया है। फिर उसके बाद हाथ से पकड़ के खींच दो, खिंच चुका है। और तीसरा ये तो निकल जाएगा। अब ब्लोअर में हाथ डालने, ब्लोअर में ये पत्ते आ जाने की वजह से आवाज़ आती है। सबसे पहले हमें रॉकेट ये रहा क्लिप, ये हमारा क्लिप है, ये हमें खोलना होता है। पीछे से दबाना पड़ता है, पीछे से दबा लेते हैं हम तभी खुलेगा, नहीं तो नहीं। और दबाने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कपड़े का इस्तेमाल करना। जैसे कि हम इस कपड़े का इस्तेमाल करेंगे, बिल्कुल ही रॉकेट के क्लिप के पीछे लगाएंगे। चलो खोल ही लेते हैं। ये देखो पीछे की साइड हो गया, जैसे ही खुलेगा वो पीछे हो जाएगा। वैसे ही इसी प्रकार से इसको भी करना है। ये वाली क्लिप को कपड़े लो और पीछे से प्रेस करो। ये देखो खुल गया, ये देखा आपने, खुल गया अपना। फिर इसको पकड़ के ये खोलो, इसको हम यहाँ रख लेते हैं। इसको यहाँ रखा, दूसरा क्लिप नीचे गिर चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद हमें यहाँ से प्रेस करके दबाना है नीचे से। उसके बाद इसको नीचे दबाना है और ये निकाल लेना है। ये आपके लिए मैं खोल के दिखा रहा हूँ कि ज़्यादा परेशानी आपको ना हो। मैं तो ऐसा ही कर देता। ये वो सबसे अच्छा तरीका है। इसमें कूड़ा हाथ डाल के देख लो कि कूड़ा करकट है, ये क्या है। ये देखो, आप जैसे देख सकते हैं, ये देखो रोए हमारे, ये आप देख रहे हो ना। मैंने कि ये रोए इसकी वजह से आवाज़ कर रहा है। इसको हाथ डाल के निकाल लो, ये देखो, और देख लो कि है कि नहीं है। नहीं यकीन आए थोड़ा सा हल्का सा घुमा लेना चाहिए, जिससे पता चल जाए। ये देखो कुछ नहीं है। अब एक दो बार घुमा के चेक कर लेना चाहिए कि आवाज़ कुछ है तो नहीं। अब नहीं है आवाज़। इसी प्रकार से 1J का हमारा एसी फिल्टर ये होता है 370 रुपये का। ये हम नया डालेंगे। इसमें अप का साइन ऊपर रखेंगे। ये रहा अप का साइन ऊपर रखेंगे, ये सीधा इसी में जाएगा। और नया वाला है तो नया वाला लगाएंगे। नया वाला हमारा ये रहा, इसी एसी फिल्टर वाले के साथ आता है। इसको स्लॉट में फंसाएंगे। सबसे पहले इसको स्लॉट में फंसाएंगे और फिर यहाँ पे क्लिप कर देंगे, क्लैंप कर देंगे। ये भाई, और नहीं हो तो पुराना वाला भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हमें पुराना वाला ही लगा देते, कोई दिक्कत नहीं है। चलो, पुराना वाला आराम से बैठ चुका है। और एक बार घुमा के और चेक कर लेंगे, कोई आवाज़ तो नहीं है। ये देखो, अब कोई आवाज़ नहीं है। अब
देखो कोई आवाज़ नहीं आ रही गाड़ी में से, फ्लोर में से एयर फेंकने की आवाज़ ही है और कोई आवाज़ नहीं आ रही। ये हमारा ब्लोअर का प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो गया। फिर हमें ये कवर है, ये कवर बैठा लेना चाहिए। सबसे पहले इस साइड लगाओ, फिर दूसरा हमें यहाँ फंसाना चाहिए और हमें स्लॉट देखना चाहिए ये, और दूसरा इसका टूटा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा टूटा नहीं, ये रहा हमारा ये स्लॉट, ये देखना चाहिए। ये बैठना चाहिए सीधा यहाँ पे, ये यहाँ बैठ गया, ये यहाँ बैठ गया। और क्लिप हम रॉकेट क्लिप लेंगे, ये हमारा रॉकेट क्लिप होता है, कई बंदे कंसोल क्लिप भी कहते हैं। ये हमारा रॉकेट क्लिप होता है, इसको लेंगे, इसको इसमें डाल के क्लैम कर देंगे। इसी प्रकार से जो हमारा दूसरा वाला भी लेंगे, इसको सुराख में देखेंगे और सुराख में डाल क्लैम करेंगे। नहीं है ज़्यादा परेशानी हो तो इसको हमें खोल लेना चाहिए, पहले ये वाला फिर लगाना चाहिए। ये देखो बैठ चुका है, और उसके बाद ये क्लिप लगा देना चाहिए। फिर उसके बाद ये क्लैम्प इधर करो, ये क्लैम्प इधर करो, ये देखो। ये हमारा एसी फिल्टर और ब्लोअर की साउंड नॉइज़ हमने ख़त्म करी है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। और धन्यवाद।